दोस्तों नमस्कार। मैं डॉक्टर संतोष मिश्रा, नशा रोग स्पेशलिस्ट। अभी मैं आपको अभी जो वीडियो बनाने जा रहा हूँ, ये जो बलगम निकलता है, इस बलगम के ऊपर है दोस्तों। स्पेक्ट्रम में इस बलगम हुआ सांस लेने की श्वसन तंत्र के विभिन्न रोगों में बलगम की मात्रा, रंग, गंध व प्राकृतिक अलग अलग प्रकार की होती है। समझे दोस्तों, अलग अलग प्रकार की होती है जो कि रोग निदान में सहायता होती है, जैसी दमा, श्वास के दौरे के अंत में थोड़ा सा है ना चिपचिपा बलगम निकलता है, जबकि निमोनिया तथा श्वसनीय शोथ मैंने सांस लेने में तकलीफ़ की प्रारंभिक अवस्था में थोड़ा सा चिपचिपा बलगम निकलता है दोस्तों। ये फुफ्फुस विद्रणी, फुफ्फुस शोथ, शुद्ध श्वसनीय तथा श्वसनीय विस्फार होने पर मध्यम मात्रा में, अर्थात बहुत कम और न बहुत ही अधिक, लगभग 2 औंस प्रतिदिन बलगम निकलता है दोस्तों। 2 औंस प्रतिदिन बलगम निकलता है। बलगम का बहुत अधिक मात्रा में निकलना श्वसनीय विस्फार, फुफ्फुसीय विद्रणी, जीर्ण श्वसनीय शोथ को दर्शाता है। खांसी में अचानक अधिक मात्रा में बलगम का निकलना फुफ्फुस विद्रणी या एम्फाइमा को दर्शाता है। तीव्र फुफ्फुसीय शोथ या फुफ्फुसीय रक्तधीयकता होने पर पानी जैसा पतला बलगम आता है। श्लेष्मा जैसा चिपचिपा बलगम आना जैसे या तीव्र श्वसनीय शोथ, दमा, श्वास रोग, फुफ्फुसीय यक्ष रोग को प्रारंभिक अवस्था, फुफ्फुस पुलिमयता, धूल कणों के सांस के साथ खींचकर अंदर जाने तथा फेफड़ों में उनके जमा हो जाते हैं, कारण उत्पन्न कोई भी फेफड़ा का रोग जैसे सिलिकोसिस आदि। यह एक व्यावसायिक रोग होता है जो साधारणतः खानों में काम करने वाले लोगों तथा पत्थर तोड़ने वालों में होता है, तथा कभी कभी श्वसनीय अन्य कैंसर को दर्शाता है। मवाद मुक्त पीले से रंग का बलगम श्वसन तंत्र के संक्रमण को दर्शाता है दोस्तों। अधिक मात्रा में पीले रंग का बलगम आना श्वसनीय विस्फार, फुफ्फुसीय विद्रणी, फुफ्फुसशोथ, क्षय, फेफड़ों के ऊतकों का परिगलन, गल जाना अथवा मर जाना, जो अधिकतर रक्तपूर्ति के आंशिक अथवा पूर्ण अभाव के कारण होता है, को दर्शाता है दोस्तों। कोयले की खदानों में काम करने वाले मजदूरों की खांसी में काले रंग का बलगम निकलता है दोस्तों। खंडीय फुफ्फुसीय शोथ भवन, फुफ्फुस में एक या अधिक खंडों में ध्वनिवरण होने पर रक्त मिश्रित कत्थई से रंग का चिपचिपा बलगम निकलता है। फेफड़ों में एक्टिनोमाइकोसिस
इसराइली नामक कवक द्वारा उत्पन्न एक फेफड़ों का रोग है। इस रोग में फेफड़ों में एक वृद्धि बन जाती है जो बाद में फट जाती है और इसके गंधक के छोटे छोटे पीले दाने युक्त मवाद स्रावित होता है। बलगम में गंधक के छोटे छोटे पीले रंग के दाने पाए जाते हैं। लाल रंग का बलगम में रक्त की उपस्थिति को दर्शाता है दोस्तों। झागदार गुलाबी रंग का बलगम फुक्स्पीय शोध को दर्शाता है। मलाई जैसा पीले रंग का बलगम रक्तस्राव गुणाणु के संक्रमण को दर्शाता है दोस्तों। तो बाकी मैं आपको फिर इस सब बलगम के विषय में जानकारी मैंने दिया। इसलिए दोस्तों इस तरह की कोई भी वर्क आप कर रहे हैं कोयले खदान में या धूरा में या धूप में घाम में, इस तरह का बलगम अगर आपको निकल रहा है तो आप अपने स्वास्थ्य पर बिल्कुल ध्यान देते हुए आप जाके बलगम का जांच करवाएं और करवा करके किसी बढ़िया डॉक्टर से अपना इलाज करवा सकते हैं दोस्तों। या आप बलगम का रिपोर्ट जो भी हो आप हमारे पास दे सकते हैं। मैं आपका इलाज करने के लिए तत्पर हूँ। मेरा क्लिनिक है पिनफड़िया रेलवे स्टेशन के बगल में दोस्तों। आप कभी भी हमसे आप संपर्क कर सकते हैं। मेरा नंबर है 99 73 40 54 77। तब तक के लिए आपको नेक्स्ट वीडियो फिर हम देते जाएंगे। तब तक के लिए नमस्कार, प्रणाम, सत श्री अकाल, आदाब दोस्तों। आप हमारे चैनल को संतोष मिश्रा फिल्म्स चैनल को आप लाइक कीजिए, कमेंट ज़रूर लिखिए, सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, जय भारत।